हेलो दोस्तों, आज हमारे पास में Redmi 6A आया है और जैसा कि इसमें प्रॉब्लम चार्जिंग की है। यदि हम चार्जिंग का जैक निकाल के देखते हैं तो पूरा का पूरा ये डस्टिंग हो रखा है। सब बोर्ड को हम अलग कर लेते हैं और मेन फोन को हम साइड में रखते हैं और यहाँ पे हम चार्जिंग का देखते हैं जैक, तो पूरा का पूरा ये डस्टिंग हो चुका है और जो 5 लेग अंदर की होती है वो भी जंग खा चुकी है। तो इसको हमें आज निकालना है और एक न्यू चार्जिंग जैक लगाना है। इसको हम होल्ड कर देते हैं। और गन को गर्म करने के लिए रख दिया है। एयर फ्लो हमने थोड़ा कम किया है और अब हमें अंदर से बाहर की तरफ इसको हिट करना है। इजीली हमने इसको निकाल लिया है। टी सोल्डर वायर के द्वारा हम इसको क्लीन कर लेते हैं। जैसा कि हमने इसको डी सोल्डर कर दिया है। एक बार इसको क्लीन कर लेते हैं ऐसे। ब्रश से साफ कर लेते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने इसको डिसोल्डर कर दिया है और प्रिंट सब कुछ ओके हैं। अब इसमें हमें एक न्यू चार्जिंग जैक लेना है और इजीली इसको कनेक्ट करना है। जैसे कि Redmi 6A का ही हमने 100 OG चार्जिंग जैक लिया है और इसको लगाना है। तो सबसे पहले हम जो इसकी 5 लेग है उस पर सोल्डर लगा देते हैं। फाइव लेग पे हमने सोल्डर लगा दिया है और इसको एक्यूरेट यहाँ रखने के बाद में एक एक करके होल हमें फिट करने हैं। तो फर्स्ट एक होल हम पिक कर देते हैं और इसको फ्री कर देते हैं। और ये देखना होता है दोस्तों कि हमारा जो चार्जिंग जैक है वो एक्यूरेट लगा हुआ है नहीं। और जहाँ आपको लगे कि 5 लेग बराबर आ चुके हैं वहीं आप इसको छोड़ दीजिए। अब ये छोड़ दिया हमने। अब इसको यहाँ से हम रिमूव कर लेते हैं। और जैसे कि मैं आपको क्लोज करके दिखा देता हूँ कि हमारा जो मेन टारगेट है वो 5 लेग है। ये एक्यूरेट एक दूसरे पे हैं बस। तो अब इसको हम टुच्ची को निकाल लेते हैं और इसको यहाँ पे रखते हुए अपोजिट
जगह हमें सारे होल्स में पेस्ट लगाना है और सोल्डर के माध्यम से इन सभी को फिल करना है। एक एक करके हम सभी होल फिल कर देते हैं। पीछे के दोनों होल भी हमने फिल करना है, रंग लगाना है अच्छा सा, ताकि ये हमारा चार्जिंग जैक जाम हो जाए। तो जैसे कि दोस्तों ये यहाँ पे परफेक्ट चिपक चुका है। एक बार इसको क्लीन कर लेते हैं। सारे डॉट हमने होल भर दिए हैं और बचता अब हमारे पास में 5 लेग है जिसे हमें फिट करना है। तो बस 5 लेग को आपको पेस्ट लगाना है और हल्का सा शोल्डर लेते हुए पर लेग पे एक एक बार टच करना है। तो दोस्तों ये हमने 5 की 5 लेग एक्यूरेट जोड़ दी है। जैसे कि जूम करके देखते हैं तो ये 5 लेग इक्वल है और सभी एक दूसरे के ऊपर है, परफेक्ट है और पहली का दूसरे से कोई कनेक्शन नहीं है, सब इंडिविजुअल है। तो बस अब इसे हमें चेक करना है। तो इसको हम वैसे भी चेक कर सकते हैं। एक बार हमारा जो देसी जुगाड़ है उससे हम चेक कर सकते हैं कि हमारे पास में ये माइनस हो गया और ये प्लस हो गया। तो यहाँ ये इस इंजेक्शन में लाइट जल गई है, तो इसका मतलब ये हमारी सप्लाई बिल्कुल ओके है। और यदि माइनस का यहाँ देखते हैं तो प्लस का ये जनरली ये वाला हो सकता है, ये वाला नहीं, इनमें कोई अलग ही चीज़ चल रही है। इसमें जो सप्लाई होती हुई यहाँ आ रही, इस आईसी से होती हुई आगे जा रही है। अब इसको हम पीसीबी में कनेक्ट कर लेते हैं। ये आप भी बना सकते हैं दोस्तों लाइट के माध्यम से, और जो कि बैटरी या चार्जिंग चेक जो भी हम लगाते हैं तो उसकी सप्लाई चेक करने में काम आएगा। इसमें टॉर्च जल जाएगी तो इससे हमें कंफर्म हो जाएगा कि वोल्टेज कितना आ रहा है, क्या है। जैसे कि दोस्तों अब हमने इसको कनेक्ट कर दिया है। कनेक्ट करने के बाद में चार्जिंग लिया और चार्जिंग इन किया। हाँ, तो इसने चार्जिंग ले लिया है और चार्जर जो जैक है अब हमारा पूरा का पूरा इन हो रहा है। पहले नहीं होता था, तो ये जब नहीं हुए तो इसका मतलब इसमें डस्टिंग आ गई है, जिसे रिप्लेस करना ही ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो दोस्तों इस प्रकार हमने Redmi 6A का इजीली चार्जिंग जैक चेंज किया है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू वाचिंग दिस वीडियो।